ले दादा रे दादा दोस्तों, और इस दादा रे दादा दोस्तों कुछ पूछो नहीं, इतनी ऊंची बिल्डिंग हमने कभी नहीं देखी दोस्तों। देखो कितनी ऊंची, और जरा ऊपर लो। और इस दादा रे दादा दोस्तों हमने ऊंची बिल्डिंग इतनी कभी नहीं देखी। इधर कहाँ दिखा दिखाओ तो दोस्तों, हम हमारा तो कभी ऐसा आए नहीं, हमने इतनी ऊंची बिल्डिंग कभी भी नहीं देखी, कभी भी नहीं देखी दोस्तों। किसने किसने देखी? हमारे काम के अंदर है तो बिल्डिंगें हैं तो क्या पता काश हमें भी ऐसा हो जाए तो दोस्तों होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर हमें सपोर्ट करोगे ना हमें तो हम ले ही लेंगे, ठीक? एक हमें तो हम ले ही सकते हैं अगर तुम सब लोग सपोर्ट करोगे तो। हेलो हेलो, सुनाई पड़ रहा है क्या? सबको सुनाई पड़ रहा है? सब लोग आज मैं खड़ी हूँ, कहाँ खड़ी हूँ दोस्तों? आज मैं कहाँ आई हूँ? 1.5 मिनट पहले जब बता देना मुझे तो। दोस्तों देखो इतनी ऊंचाई हमने कभी नहीं देखी, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे नसीब में कहाँ है भैया। इतने भैया सड़ी गली गली जिंदगी में लड़ा करो। और इस दादा रे दादा दोस्तों इतना हमारे नसीब में कहाँ, इतनी सड़ी गली जिंदगी में भैया। हम तो छोटे मोटे आदमी है ने, छोटे मोटे मतलब लेडीज है ने।